तो हेलो दोस्तों, यहाँ पे इन लोगों के बीच में एक चैलेंज चल रहा होता है। इस चैलेंज में करना ये होता है कि बिना इस चौक को उठाए इन सारे येलो कलर के राउंड को एक लाइन में लाना होता है और जो भी इसे पूरा कर देगा उसे बहुत बड़ा इनाम मिलने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले बारी आती है इस लड़के की। तो ये लड़का जैसे इन सारे गोल को एक करने लग जाता है तो ये नहीं कर पाता और इसके मुंह के ऊपर केक लगा दिया जाता है। दोस्तों बारी आती है इन आंटी की। तो ये आंटी भी जैसे इस खेल को खेलने लग जाती है तो इन आंटी का भी पोपट हो जाता है और इनके भी मुंह के ऊपर केक को लगा दिया जाता है। फिर दोस्तों बारी आती है इन अंकल। तो दोस्तों ये अंकल भी इस चैलेंज को पूरा कर नहीं पाते और इनके भी मुंह के ऊपर केक को लगा दिया जाता है। फिर दोस्तों लास्ट में बारी आती है इस छोटे बच्चे की। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है ये छोटा बच्चा इस काम को पूरा कर पाएगा नहीं? लेकिन दोस्तों उसे देखने से पहले एक प्यारा सा लाइक अपनी उस माँ के लिए जो आपके लिए दिन रात एक करने में लग जाती है। और वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। तो दोस्तों ये छोटे बच्चे ने तो कमाल ही कर दिया। ये छोटा बच्चा अपना दिमाग लगाकर इन सारे गोल्स को एक कर देता है।